बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। आज की वीडियो में बात करेंगे खुश्क खांसी के मतलब। क्योंकि मौसम सर्द हो रहा है और खुश्क खांसी की सबसे बड़ी वजह सर्द और खुश्क हवा का लग जाना। इसके अलावा गर्दो गुबार और एलर्जी इसकी एक वजह हो सकती है, और इसके साथ साथ मिर्दे की जो तज़ाबियत है उसकी वजह से भी खुश्क खांसी आया करती है। तो इसका जो बेहतरीन घरेलू इलाज वो ये है कि आप सबसे पहले नीम गर्म पानी जिसके अंदर नमक डाला हो उसे दिन में 2 बार गरारे करें। दूसरे नंबर पर आप 1 कप नीम गर्म दूध लें, उसके अंदर 1 चम्मच शहद डालें, वो दिन में 2 बार लें। तीसरे नंबर पर आपने रात को सोते वक्त 1 चम्मच अदरक का रस लेना है और 1 चम्मच शहद लेना है। इसको मिक्स कर लें और रात सोने से पहले इसको लें, और इसके इस्तेमाल करने के बाद कोई भी चीज़ नहीं खानी। इसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह खुश्क खांसी ठीक हो जाएगी।